एक गांव में हरी नाम का एक किसान रहता था। हरी बहुत मेहनती था और रोज सुबह जल्दी उठकर अपने खेतों में काम करने जाता। उसके साथ उसका प्यारा पालतू बंदर चिंकी भी हमेशा खेतों में पहुंच जाता। हरी अपने बैलों को लेकर हल चलाने लगता और चिंकी कभी हल की लकड़ी पकड़ लेता तो कभी बैलों की पूंछ हिलाकर उन्हें भगाता। जब हरी बीज बोता तो चिंकी भी उसकी नकल करते हुए मिट्टी में मुट्ठी भर बीज फेंक देता। गांव के लोग अक्सर हंसते हुए कहते, भाई हरी, तुम्हारे खेत में तो आधा काम बंदर ही कर देता है। लेकिन हरी जानता था कि बंदर का प्यार ही सबसे बड़ा सहारा है। एक दिन खेत में अचानक बैलों की रस्सी खुल गई और वे तेजी से भागने लगे। हरी घबरा गया, लेकिन चिंकी झटपट पेड़ पर चढ़कर ऊपर से कूद पड़ा और बैलों की रस्सी पकड़ ली। उसने अपनी पूरी ताकत लगाकर बैलों को रोका। हरी ने राहत की सांस ली और प्यार से चिंकी को गले लगा लिया। शाम को जब काम खत्म होता तो हरी और चिंकी खेत के किनारे बैठकर मिट्टी की बनी हांडी में रखी छाछ पीते। हरी बैलों को चारा डालता और चिंकी पेड़ों से फल तोड़कर लाता। दोनों का दिन ऐसे ही हंसी खुशी बीतता। धीरे धीरे गांव में ये मिसाल बनने लगी कि हरी और चिंकी जैसे इंसान और जानवर अगर दोस्त बन जाएं तो काम भी आसान हो जाता है और जीवन भी खुशहाल।